अगर आपको लगता है कि मॉनसून ना आए तो कोई बड़ी बात नहीं, तो जरा सोचिए। मॉनसून सब कुछ बदल देता है। ये सिर्फ रोमांटिक बारिश नहीं है, ये हमारी खेती बाड़ी की जान है। इसके बिना चावल, गेहूं, दाल सबकी पैदावार को धक्का लगेगा। किसानों की कमाई गिर जाएगी और खाने पीने की चीजों के दाम आसमान छूने लगेंगे। शहर भी नहीं बचेंगे। पानी की किल्लत शहरों को पंगु बना देगी। लाखों लोग परेशान होंगे। लेकिन बात सिर्फ खाने पीने की नहीं है। बिजली कटौती आम हो जाएगी, क्योंकि हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्लांट्स बारिश के पानी पर चलते हैं। और सेहत पर पड़ने वाले असर के बारे में सोचिए। कम पानी यानी खराब सफाई, जिससे बीमारियां फैलेंगी। तो हम क्या कर सकते हैं? आसान कदम जैसे पानी बचाना, टिकाऊ खेती को बढ़ावा देना और जागरूकता फैलाना बहुत फर्क ला सकते हैं। याद रखिए, एक एक बूंद मायने रखती है। किसी मुसीबत के आने का इंतजार मत कीजिए। भारत को मॉनसून की जरूरत है। आइए इसे बचाएं।